मेरे पास पता कि ये कर दाल हरी मिर्च थोड़ी क्या इतनी नहीं ना ज्यादा थोड़ा ते और रख के फिर मुड़ के हाँ बस ठीक ठीक नहीं यही बात ये जो करना अब दादा तो दाल पर 12 तो क्या ये मतलब मैं के कितना हो गया कितना हो गया ये और दादा बना के दादा आलू बना लिया तो वो एक चार रुपए तो जितने मर्जी ले आएगा तो 5000 रुपए बच जाएंगे ले जाओ कोई ना जाना ले जाओ का यार लो बाटे ना कच्चा मेरा खाना 20 किलोमीटर है वजह में वो भी करोड़ा से खाना 20 किलोमीटर में आती है आराम कैसे जाए मुझे कभी देखा है कि ये तो सवाल पर बात कर रहा हूं नहीं पता ही यार ये नेचुरल चीज है बात है पहले एम ना भगवान वाले अभी वे इनका रूल इनकी बात वाले मम्मी जो भी हम यूं काट के देखे कुछ नहीं नरम करना पड़ेगा हां गाल दे उनका मैं गाल दे अभी अब दुर्गा लवाउण लगा ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਣੇ ਵਾਲੀ ਬਣ ਜੂਗੀ अम्मी नहीं डरता नहीं मैं जो आया नहीं अम्मी